फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम बिना कीबोर्ड के भी कीबोर्ड चला सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही इजी है चलाना। हम अपनी ही स्क्रीन पे कीबोर्ड को ओपन करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सबसे पहले स्टार्ट बटन पे क्लिक करती हूँ। जैसे मैंने स्टार्ट बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे ऑल प्रोग्राम्स का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर मैंने क्लिक किया तो एक्सेसरीज़ का ऑप्शन भी यहाँ पे शो हो रहा है। जैसे मैंने एक्सेसरीज़ के ऑप्शन पे यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे नीचे साइड से यहाँ पे 4th नंबर पे आपको दिख रहा है एज ऑफ एक्सेस। मैं यहाँ पे भी क्लिक करती हूँ तो नीचे से सेकेंड नंबर का ऑप्शन है ऑन स्क्रीन कीबोर्ड। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी तो आपका कीबोर्ड नेक्स्ट ऑन स्क्रीन पे शो हो जाएगा। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ। देखिए, मैंने यहाँ पे क्लिक किया है तो फ्रेंड्स यहाँ पे कीबोर्ड ओपन होने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही ईजी ट्रिक है, आप बिना कीबोर्ड के भी कीबोर्ड ओपन कर सकते हो, आप इसको चला भी सकते हैं। फिलहाल मैं आपको सेकेंड ट्रिक बताती हूँ कीबोर्ड